इस कहानी के शुरू होने से पहले अपने हेडफोन्स या एयरफोन्स ज़रूर लगा लें। जॉर्डी का शो तालियों की गूंज के साथ ख़त्म हुआ और एक राहत भरी सांस लेकर जॉर्डी मिस्टर एंड्रेस के कैबिन में अपने पूरे दिन की मेहनत का फल लेने जैसे ही अंदर घुसा तो ये पहली बार था जब मैंने हैना को देखा। एक बेतहाशा मासूम लड़की जिसकी खूबसूरती की कोई हद नहीं। बस पहली बार ऐसा लगा कि हाँ, अब कोई है जिसे पाने के लिए ये जोकर अपनी दिन रात एक कर देगा। इस सब के बीच में मैं ये भूल ही गया कि मैं अभी भी अपना जोकर वाला मेकअप हटाकर नहीं आया हूँ। मैंने झट से कैबिन से बाहर निकला कि मुझे मिस्टर एंड्रेस ने आवाज़ लगाई। अरे जॉर्डी, क्या हुआ? अंदर आओ, आज पैसे नहीं चाहिए क्या? अरे नहीं सर, वो बात वो नहीं थी। मुझे लगा कि आप ज़रा बिजी हैं। अरे आओ आओ, इनसे मिलो। ये है मेरी बेटी हैना, ये है हमारे सर्कस की शान मिस्टर जॉर्डी साइरस, ऑल्सो नोन एज मिस्टर क्लाउन। हाय, आई एम जॉर्डी। हाय, आई एम हैना। अब लगभग हैना रोज़ ही आने लगी थी वहाँ। मिस्टर एंड्रेस के सारे अकाउंट्स हैना ही हैंडल करती थी, तो मेरी भी लगभग रोज़ाना ही मुलाकात होती थी उससे। कभी सर्कस से रिलेटेड बातें होती, कभी इधर उधर की बातें। ऐसा लगता था जैसे वो मेरी कंपनी इंजॉय करती थी। और देखते ही देखते हम दोनों की अच्छी खासी दोस्ती हो गई। अब मुझे लगा कि मुझे उससे अपने दिल की बात कह देनी चाहिए। मैंने सोचा कि कुछ दिन बाद मेरा जन्मदिन है, क्यों ना उस ही दिन मैं उसे अपने दिल की बात कह दूं। 4 अप्रैल 1988। आज ये वो दिन था जब मैं हैना को प्रपोज करने जा रहा था। मैंने पूरी रात उसे प्रपोज करने की प्रैक्टिस की और अपने सबसे महंगा और अच्छा सूट निकाला, जिसे मैं सिर्फ अपनी माँ के जन्मदिन पर पहना करता था। मैंने पूरी तैयारी की और हैना के घर पहुँचा। और जब हैना घर से निकलकर बाहर आई तो मानो जैसे वक्त थम सा गया हो। उसने एक वाइट कलर का लॉन्ग गाउन पहना था। मैंने उसे देखते हुए एक स्माइल दी और उसके पास जाकर अपने एक घुटने के बल बैठकर उसकी आंखों में आंखें डालकर देखते हुए बोला, विल यू बी शाइन ऑफ माई आईज, विल यू बी माई रीजन ऑफ स्माइल, विल यू बी माई एवरीथिंग है ना, विल यू बी माई वाइफ। मैं अपनी नज़रें नीची करके अपनी सांसें थामकर बैठा रहा और कुछ देर बाद हैना का जवाब आया, यस जॉर्डी, आई विल। मेरी खुशी के ठिकाने नहीं थे। मुझे लगा कि सब कुछ हासिल कर लिया अब मैंने, लेकिन मैं भूल रहा था कुछ। जॉर्डी, तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी से इस तरह की बात करने की? तू साले 2 कौड़ी के नौकर। रुक, अभी तुझे तेरी औकात याद दिलाता हूँ। नहीं मिस्टर एंड्रेस, मत मारिए मुझे। मैं तो हैना से बहुत प्यार करता हूँ। मैं शादी करना। शादी करेगा उससे? मेरी बेटी से शादी करेगा? तो 2 कौड़ी के नौकर। रुक अभी। नहीं डैडी, आप ऐसा नहीं करेंगे। मैं जॉर्डी से प्यार करती हूँ, प्लीज। क्या कहा तूने? रुक, अभी तेरी भी अकल ठिकाने लगाता हूँ। एंड्रेस ने हैना को बेरहमी से मारना शुरू कर दिया और जब मैंने उसे बचाने की कोशिश की तो उसके गार्ड्स ने मुझे भी मारना शुरू कर दिया। मेरी आंखों के सामने हैना का बुरा हाल कर दिया उस दरिंदे ने। एंड्रेस ने हैना को इतना मारा कि बेचारी दर्द से तड़प कर वहीं गिरकर बेहोश हो गई। खुद को उनसे छुड़ाते हुए हैना के पास गया। हैना, उठो हैना, तुम मैं तुम्हें यहाँ से दूर ले चलूँगा हैना। उठो प्लीज़ हैना, प्लीज़ उठो हैना। कुत्ते, तूने मेरी हैना को मारा। रुक, मैं तेरा क्या हाल करता हूँ देख।
ज्यादा चर्बी चढ़ी है तेरे को। रुक साले। पीटर, एडवर्ड, पकड़ो इसे। एंड्रेस और उसके गार्ड्स ने जॉर्डी को खूब मारा, इतना मारा कि उसकी हालत मरने वाली हो गई। जॉर्डी ने अपने आखिरी पलों में एंड्रेस को कहा, आज तूने मुझसे मेरी हैना को छीन लिया, लेकिन अब जब तक मैं तुझे तेरे किए की सजा नहीं दूंगा तब तक मैं यहीं रहूंगा, इसी जगह, इसी सर्कस में। और इतना कहकर जॉर्डी ने भी दम तोड़ दिया। मिस्टर एंड्रेस अपना शो क्लोज करके पूरे सर्कस का एक दौरा लगा रहे थे कि कहीं कुछ खुला तो नहीं छूट गया। कौन है वहां? अरे हिम्मत है तो सामने आना, क्या बुज़दिलों की तरह पीछे छुप रहा है? क्या सच में आऊं सामने? कौन हो तुम? क्या चाहिए तुम्हें मुझसे? मुझे तुम्हारी मौत चाहिए। कौन हो तुम? सामने आओ मेरे। मैं तुम्हारे सर्कस की शान हूँ मिस्टर एंड्रियस। जॉर्डी? हाँ जॉर्डी, वही जॉर्डी जिसे तूने यहीं इस जगह इसी सर्कस में बेरहमी से मार दिया। वही जॉर्डी जिसे तूने उसकी हैना छीन ली। लेकिन अब तेरे खून से मेरे बदले की प्यास पूरी होगी। इतना कहकर जॉर्डी की आत्मा ने एंड्रेस के शरीर से उसकी खाल को बेदर्दी से नोचना शुरू कर दिया। एंड्रेस दर्द में कर्रा रहा था। जॉर्डी की आत्मा कभी उसकी खाल नोचती तो कभी एंड्रेस को उठा के सर्कस के एक कोने से दूसरे कोने में किसी खिलौने की तरफ फेंक रही थी। एंड्रेस दर्द में कर्राता हुआ खुद की जान बचाने के लिए इधर से उधर भाग रहा था। उसने देखा कि उसके पास में एक मशाल थी और न जाने उसके दिमाग में कहाँ से आया। उसने उस मशाल को पकड़ते हुए जॉर्डी से कहा, रुक जा वरना मैं इस पूरे सर्कस में आग लगा दूंगा। फिर ये सारे मासूम जानवर मारे जाएंगे और इन सब की मौत का जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ तू होगा, मैं नहीं। अगर तू चाहता है मैं ऐसा ना करूं तो चला जाए यहाँ से। एंड्रियस, तू सर्कस को कुछ नहीं करेगा, चाहता हूँ मैं यहाँ से। मुझे मारना चला था साला, कोई नहीं मार सकता मुझे, कोई नहीं। तुमने ऐसा क्यों किया डैड? क्या किया तुमने आखिर ऐसा डैड? क्या बिगाड़ा क्या था मैंने तुम्हारा, जो तुमने बेरहमी से अपनी ही बेटी का कत्ल कर दिया तुमने? मुझे माफ कर दो है ना। माफी नहीं मिलेगी अब डैड, अब आपको मेरे पास आना होगा। जॉर्डी और हैना का रिश्ता इस ज़मीन पर तो नहीं बन पाया, लेकिन दोनों के प्यार ने एक दूसरे का साथ मरने के बाद भी नहीं छोड़ा। आई होप आपको ये कहानी पसंद आई हो। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, अगर आपके पास भी कोई स्टोरी है तो प्लीज़ मुझे इंस्टाग्राम पे भेजिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल आपकी स्क्रीन के सामने आ गया होगा और डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा।